जाओ जाओ, क्या देख रहे हो? जाओ जाओ। अरे रुक जाओ रे, इतनी मेहनत से वीडियो बनाया है मैंने। लकड़ी घिस घिस के हाथ दर्द हो गया और तुम बिना लाइक किए जा रहे हो। अरे भाई जाओ मत, एक लाइक कर दो, कमेंट में लिख दो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के साथ। अब जाओ, पर सब करके ही जाना। जाओ जाओ।